हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज हमारे पास बजाज पल्सर आई है 150। आज हम इसके डिस्क पार्ट चेंज करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हमने डिस्क पार्ट ले लिए हैं नए वाले, जो कि बजाज कंपनी के हैं। ये बजाज कंपनी के डिस्क पार्ट है और ये डिस्क पार्ट बैठते हैं इसमें। हम अभी इसका डिस्क का बॉक्स खोलेंगे और इसके डिस्क पार्ट चेंज करेंगे। इसके अंदर से जब ब्रेक मारने के टाइम पे लाइट साउंड आ रहा है, एकदम मेटल टू मेटल टच होने का, क्योंकि ये डिस्क जो फाइबर है, ये आप देख सकते हैं इसके अंदर ये पैकेट में ये फाइबर है। जब ये फाइबर घुस जाता है तो इसकी प्लेट आ जाती है, डिस्क की प्लेट। ये लगने की वजह से, फिर ये प्लेट को लगने की वजह से रनिंग में अपने को कुछ खर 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 सा साउंड आता है। तो आज हम ये पैड बदलेंगे। तो पैड बनने से अपने सामने का डिस्क ब्रेक भी अच्छा हो जाएगा और इसका साउंड भी चले जाएगा। तो गाइस, फॉलो कीजिए मेरे चैनल को और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम ऐसे ही जैसे आपको नॉलेज वाली चीज़ें, बाइक्स नॉलेज के लिए हम आपको हर चीज़ की अपडेट देते रहेंगे।